तुम लोग मुझसे मदद क्यों नहीं मांग रहे? सर, मैंने और खन्नू ने बात की है। इस बार आप सबको हम परेशानी में नहीं डालना चाहते। एक मरीन पर हमला होने का मतलब है सारे मरीन्स पर हमला होगा। तो अगर तुम दोनों मुसीबत में हो और मैं चुपचाप बैठा रहूं, मुझे भी तो अपने सीनियर होने की जिम्मेदारी निभानी है। किसी ने कहा है एक से भले दो और दो से भले तीन। सही कहा होगा। चल हाथ मिला। ये सीनियर हमेशा तुम जूनियर्स के साथ है।